लीडर जी क्यों कॉल कर रहा? अरे क्या बात है लीडर जी, बहुत दिनों। क्या कर रहे हो? जल्दी ऑनलाइन आओ, मुझे तुमसे एक इम्पोर्टेंट बात करनी है। अरे क्या बात है लीडर जी, कोई सेटिंग वेटिंग बनाने का सोच रहे हो क्या? अरे नहीं, पहले ऑनलाइन तो आओ। और लीडर जी मैं तो खाना बाद में ठूस लेना, अभी ऑनलाइन आओ। हाँ चलो आ गया। हाँ लीडर जी क्यों याद किया? इस बुढ़ापे में भी सेटिंग बना रहे हो क्या? चुप कर बे कुत्ते। आज मुझे तुमसे बात करने का एक ही मकसद है। ये जो तुम गिल्ड में दादागिरी करते हो ना, बीच से फाड़ दूंगा, बगल से फाड़ दूंगा, और सबको डरा धमका के कस्टम बनाते हो ना, ये सब आज से बंद। क्योंकि यार तुम इस गिल्ड का ऑफिसर हो, कोई इज्जत नहीं करता, वो अलग बात है। इसीलिए तुम्हें भी मेरे तरह गिल्ड की जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी, ये तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है। बिल्कुल सही कह रहे हो लीडर जी आप। मैं गिल्ड का ऑफिसर होने के नाते मुझे भी जिम्मेदारी उठानी चाहिए। तो फिर ठीक है लीडर जी, बताओ कहाँ रखी है जिम्मेदारी, अभी उठाता हूँ। और थोड़ा जल्दी बताओ, इसके बाद मुझे खाना ठूसने भी जाना है। अबे साले, तुझे तो कुछ पता ही नहीं है जिम्मेदारी किसे का। अरे लीडर जी क्यों क्या बहुत भारी था क्या?